हेलो दोस्तों, मैं हूँ पुष्पा। क्या आप लोग जानते हैं जब माँ के गर्भ में बच्चा रहता है तो उसका हार्ट रिकॉर्ड कब पढ़ सकते हैं या हार्ट साउंड कब सुन सकते हैं। बहुत सारे पेरेंट्स में आप लोग देखे होंगे कि माँ के एक डोमेन पे कान लगाकर सुनते हैं कि उसका धड़कन सुनाई दे रहा है। अगर आपका फीटस प्रोटेक्शन और कंसेप्शन यूटेरस के अंदर है तो आप 10 से 12 वीक पे आप डॉपलर यूज के द्वारा उसका हार्ट रिकॉर्ड कर सकते हैं दोस्तों। बच्चे की हार्ट रेट सुनना है तो 20 वीक पर फीटोस्कोप के द्वारा सुन सकते हैं। ये हॉस्पिटल के अंदर ये मशीनें यूज किया जाता है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।